पुराने जमाने की बात है। एक छोटा सा गांव धनपुर घने जंगलों के किनारे बसा था। यह गांव दिन में तो एकदम सामान्य लगता, लेकिन रात होते ही वहां कुछ अजीब घटनाएं घटने लगती। कहते थे कि गांव के सबसे पुराने कुएं के पास रात में किसी के चलने की आवाजें आती थीं। कई लोगों ने वहां किसी परछाई को घूमते हुए देखा था, पर जो भी उसकी सच्चाई जानने गया वह या तो बीमार पड़ गया या फिर कभी कुछ कह नहीं पाया। गांव का सबसे बहादुर लड़का अजय इन कहानियों पर विश्वास नहीं करता था। उसने ठान लिया कि वह इस रहस्य का पता लगाएगा। एक रात लालटेन और लाठी लेकर वह अकेले कुएं की तरफ बढ़ गया। रात का अंधेरा घना था और सन्नाटा इतना गहरा कि अजय की सांसें भी उसे साफ सुनाई दे रही थीं। तभी उसके पैरों के पास कुछ गिरा, एक पुराना सिक्का। जब उसने गौर से देखा तो पाया कि कुएं की दीवारों में पुराने समय के कई सिक्के और आभूषण फंसे हुए थे। उसे समझते देर नहीं लगी कि यह कुआं सिर्फ पानी का स्रोत नहीं था, बल्कि यहाँ पुराने खजाने का राज छिपा था। अगली सुबह जब उसने गांव वालों को यह बात बताई तो सबको पहले विश्वास नहीं हुआ, लेकिन जब गांव के बुजुर्गों ने बताया कि सदियों पहले यहाँ एक राजा का खजाना दफन किया गया था, तो सब दंग रह गए। गांव के कुछ लोग और अजय फिर से कुएं के पास गए और खुदाई शुरू की। कुछ ही घंटों में उन्हें एक पुराना संदूक मिला, जिसमें सोने चांदी के सिक्के और आभूषण भरे थे। गांव वालों को समझ आ गया कि जो रहस्यमयी परछाई वे देखते थे वह दरअसल खजाने की रक्षा करने वाली आत्मा थी। जब खजाना सही हाथों में आ गया तो कुएं से आने वाली आवाजें और रहस्यमयी घटनाएं हमेशा के लिए बंद हो गईं। उस दिन के बाद धनपुर गांव खुशहाल हो गया और अजय को उसकी बहादुरी के लिए गांव का हीरो माना जाने लगा। लेकिन गांव के बुजुर्ग हमेशा कहते, हर रहस्य डरावना नहीं होता, कभी कभी वो छिपे हुए सच की ओर इशारा करता है। बारिश हल्की हल्की तेज हो रही थी। रात का अंधेरा और गीली सड़कें और एक छोटी सी छतरी के नीचे वे दोनों। अवनी ने सिहरते हुए कहा, अर्नव, हम भीग जाएंगे। अर्नव ने हल्के से मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा। उसकी गीली लटें चेहरे से चिपक रही थीं। तो भीगने दो ना, बारिश में तुम्हें देखने का अलग ही मजा है, उसने धीमे से कहा। उसकी आंखों में कुछ अलग सा था। अवनी ने होंठ भींचे, पर ठंडी हवा और बारिश की बूंदों ने उसके शरीर में एक मीठी सी सिहरन भर दी। अर्नव ने धीरे से उसके कंधे पर हाथ रखा और उसे अपनी ओर खींच लिया। छतरी उनके सिर से गिर गई और अब दोनों पूरी तरह भीग चुके थे। अर्नव, उसकी आवाज कांपी, मगर उसने विरोध नहीं किया। अर्नव की उंगलियां उसके गालों से होती हुई धीरे से उसकी ठोड़ी तक आईं। उसने उसे ऊपर देखा। उसके होंठ बस कुछ इंच दूर थे। बारिश की बूंदें उनके चेहरे से टकराकर बह रही थीं और दिल की धड़कनें तेज हो रही थीं। मुझे नहीं पता ये सही है या गलत, पर अभी सिर्फ तुम हो, बस तुम, अर्नव ने फुसफुसाया। अगले ही पल उसने धीरे से उसके गीले होंठों पर अपने होंठ रख दिए। बारिश की ठंडक और उसके स्पर्श की गर्मी दोनों का मिलना, जैसे वक्त वहीं ठहर गया हो। अवनी ने उसकी शर्ट कसकर पकड़ ली और खुद को उसके और करीब महसूस किया। बारिश तेज हो गई और उनके बीच की दूरी अब पूरी तरह मिट चुकी थी। आरव को अपनी दादी की पुरानी अलमारी में एक धूल भरी डायरी मिली। जैसे ही उसने पहला पन्ना पलटा, एक तेज सुनहरी रोशनी फैली और वह अचानक एक रहस्यमयी शहर में पहुंच गया। यह कोई साधारण शहर नहीं था। हवा में तैरती इमारतें, रोशनी से जगमगाते पेड़ और आसमान में घूमते सितारे। लेकिन शहर में कुछ अजीब था। हर कोई स्थिर खड़ा था, जैसे समय थम गया हो। आरव एक संकरी गली से गुजरा, जहां दीवारों पर बनी पेंटिंग्स हिलने लगी। गली के अंत में उसे एक पुराना दरवाजा दिखा, जिससे नीली रोशनी छन रही थी। अंदर एक विशाल घड़ी हवा में घूम रही थी, लेकिन उल्टी दिशा में। तभी किसी की हल्की फुसफुसाहट गूंजी। यह शहर अपनी यादें खो चुका है। आरव ने झिझकते हुए एक जमे हुए बुजुर्ग के कंधे पर हाथ रखा। अचानक उसकी हथेली से रोशनी निकली और बुजुर्ग की आंखों में जीवन लौट आया। धीरे धीरे यह रोशनी पूरे शहर में फैलने लगी। हर कोई जागने लगा, हंसने लगा और शहर फिर से जीवंत हो गया। अचानक एक चमकदार रोशनी आई और आरव ने खुद को फिर अपने कमरे में पाया।
मेज पर वही डायरी थी, लेकिन आखिरी पन्ने पर कुछ चमक रहा था। यह तो बस एक शुरुआत थी। Tribe of Noise Music. Don't know if you're wrong or right. You've been doing things you never thought you'd do. Day Tribe of day Noise by Music. day, it seems like you lost your way. Even when you win, it still feels like you lose. Tribe of I Noise wish Music. that you could see what I see. You're so much stronger than what you think. Tribe of Noise Sleep, 'cause Music. if you do, then you dream nightmares, but I'll be there for everything. Just think of me. When your heart Tribe of Noise is Music. racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go. No, I won't Tribe of let you Noise till Music. the sun comes in the morning light. Yeah, I'll keep you safe. I'll never let you go. I'll never let you go. I know Tribe you of see Noise Music. signs. Don't know if you're wrong or right. You've been doing things you never thought you'd do. Day Tribe of day Noise by Music. day, it seems like you lost your way. Even when you win, it still feels like you lose. Tribe of I Noise wish Music. that you could see what I see. You're so much stronger than what you think. Tribe of Noise Sleep, 'cause Music. if you do, then you dream nightmares, but I'll be there for everything. Just think of me. When your heart Tribe of Noise is Music. racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go. No, I won't Tribe of let you Noise till the Music. sun